अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा चैनल नारोवाल स्टूडियो। जनाब, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं, जो लोग सऊदी अरब में फ्री बैठे हैं ज़्यादा वीज़े वाले, ये उनके लिए जनाब एक कंपनी को बहुत ज़्यादा आदमी चाहिए। ब्लॉक मैसन चाहिए, स्टील फिक्सर चाहिए, शटर कारपेंटर चाहिए, स्काफ होल्डर चाहिए और लेबर चाहिए, ठीक है ना। और ये काम है मक्का में है। मक्का में जनाब खाना पीना रिहाइश कंपनी की होगी, ठीक है। और तनख्वाह जो है हर महीने मिलेगी। और ये मैं ये बता रहा हूँ जो रिक्वायरमेंट आई है उस हिसाब से, ठीक है ना। बाकी आप लोग ज़िम्मेदार हैं। और सबसे पहले जो छोटे महीने वाले हैं, जो शायद खास आमल मंजी है, उनके लिए ये काम नहीं है। और जिनका काम एक्सपायर है उनके लिए भी नहीं है, ठीक है। आपका फर्दी में सस्ते का या बड़ा महीना हो तो फिर आप ये काम कर सकते हैं, ठीक है ना। और अकामा जो है एक्सपायर नहीं होना चाहिए, अकामा वायलेट होना चाहिए। और ये आपको मैं बता दूं, जो ब्लॉक मैसन है, मैसन का 25 अफराद चाहिए जनाब, 14 रियाल घंटे के हैं, ठीक है। उसके बाद स्टील फिक्सर 25 आदमी चाहिए, उसके 13 रियाल हैं। शटरी कारपेंटर वो भी 25 आदमी चाहिए, उसके भी 13 रियाल हैं। और स्काफ होल्डर ये भी 25 चाहिए, उसके 9 रियाल हैं। और लेबर जो है वो जनाब 15 आदमी चाहिए, इसके 9 रियाल हैं, ठीक है ना। तो मैं इसका जो मोबाइल नंबर है वो अपने डिस्क्रिप्शन, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप वहाँ से निकाल के व्हाट्सएप पर उसको अपने कामे की कॉपी सेंड करनी है, ठीक है ना। तो अगर इनको रियाज में अगर ज़रूरत होगी आदमी की, फिर आपका खाना रहायश आपको ना, अगर रियाज के बाहर कहीं भी काम है तो वो सब कंपनी का, ठीक है ना। अभी अभी जो आदमी चाहिए ये मक्का के लिए चाहिए। ये सब ब्लॉक में मैसन, स्टील फिक्सर, शटर कारपेंटर, स्काफ होल्डर और लेबर। तो जनाब मक्का के लिए चाहिए आदमी। ये खाना पीना रहायश कंपनी की है, ठीक है ना। मैं एक बार फिर बता दूँ, ब्लॉक मैसन 14 रियाल है सिर्फ। बाकी स्टील फिक्सर, शटरिंग कारपेंटर और स्काफ होल्डर ये 13 रियाल एक घंटे के हैं, ठीक है ना। और लेबर के 9 रियाल है। लेबर इनके साथ ही काम करेगी। और ड्यूटी 8 घंटे हो, 10 घंटे हो, 12 घंटे हो, जितना घंटे काम होगा आपको घंटे के हिसाब से पैसे मिलेंगे, ठीक है ना। और ये पैसे आपको हर महीने मिलेंगे। और ये जो रिक्वायरमेंट है ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपने अपनी ज़िम्मेदारी पर करना है, ठीक है। मैं आपको नंबर दे दूँगा, आपने नंबर व्हाट्सएप पे जाना है, व्हाट्सएप पर आपने अकामे की कापी भेजनी है उनको, ठीक है। उनको बोलना भाई मुझे काम चाहिए। तो अपनी ज़िम्मेदारी पर भाई करना है, ठीक है ना। मेरे कल को कोई आपके साथ फ्रॉड हुआ है या कुछ भी हुआ, उसके ज़िम्मेदार लेन देन आप होंगे। मेरा काम था, आपको ये वैकेंसी एक आई थी तो मैं सोचा आप मेरे दोस्त ने भेजा था व्हाट्सएप पे, तो मैं सोचा आप लोगों के साथ जो है वो शेयर कर दूं। और जिसको ये काम आता है, ब्लॉक, स्टील फिक्सर, शटरिंग कारपेंटर, स्काफ होल्डर, ये जनाब रब्ता करें। लेकिन ये मैं आप बता दूं, ये आदमी की ज़रूरत है। जब ये पूरे हो जाएंगे फिर इसके बाद इनको आदमी नहीं चाहिए, ठीक है ना। तो नंबर मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो जो लोग काम करना चाहते सिर्फ वही रब्ता करें, क्योंकि लोग खाली इन्फॉर्मेशन के लिए नहीं। तो ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और आप अप्लाई करें। अपने यार दोस्त को ये वीडियो शेयर करें ताकि वो भी ये वीडियो देखे और आगे अप्लाई कर सके, ठीक है ना। तो मिलेगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।